हेलो दोस्तों, देश भर के मौसमी सिस्टम की बात करते हैं। जानेंगे सभी राज्यों के मौसम की जानकारी, अपडेट्स, कहां पर होगी भारी बारिश और कहां पर रहेंगे सर्दी के हालात और कहां पर बहुत सी ज्यादा सर्दी पड़ने के अनुमान है। तो वीडियो को पूरा जरूर देखना, सभी राज्यों की मौसम की जानकारी मैं बताने वाला हूं। दोस्तों आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, इस वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिए और हमारे इस चैनल को लाल वाला बटन दबाकर सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। और दोस्तों मैं आपको बताता हूँ राजस्थान के मौसमी सिस्टम की। राजस्थान की इसलिए क्योंकि सबसे ज्यादा हमें कमेंट राजस्थान से आते हैं। तो राजस्थान में मैं आपको बता दूं कि नागौर, अजमेर, भीलवाड़ा, राजसमंद, पाली, जोधपुर, जालोर, सिरोही और उदयपुर, इन जगहों पर अगले 24 घंटों के दौरान छिटपुट बारिश के साथ भारी बारिश हो सकती है। वहीं बूंदी, कोटा, बारा, सवाई माधोपुर, करौली, दौसा, भरतपुर और धौलपुर और जयपुर, इन जगहों पर दोस्तों भारी तो नहीं लेकिन छिटपुट बारिश के आसार हो भी सकती है और नहीं भी अगले 24 घंटों के दौरान। और कहीं कहीं पर छिटपुट बारिश के साथ साथ काफी ज्यादा तापमान गिरने के भी अनुमान है। वहीं आपको बता दूं जैसलमेर, बाड़मेर, बीकानेर, श्रीगंगानगर, हनुमानगढ़, इन जगहों पर जो है मौसम काफी ठंडा रहने की उम्मीद है, लेकिन बारिश की कोई उम्मीद नहीं है। तो दोस्तों ये था राजस्थान का मौसमी सिस्टम। राजस्थान का इसलिए क्योंकि राजस्थान से हमें सबसे ज्यादा कमेंट आती है। तो अगर आप भी अपने राज्य का सबसे पहले जानना चाहते हैं तो अपने राज्य का नाम सबसे पहले हमें कमेंट करके बता दीजिए, ताकि आपके राज्य का जो है सबसे पहले वीडियो में बताया जा सके। दोस्तों राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली और एनसीआर में प्रदूषण की स्थिति बेहद ही खराब श्रेणी में हो बनी है। वहीं केरल, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश के तटीय भागों तथा दक्षिण कर्नाटक, रायलसीमा और दक्षिण कोंकण क्षेत्र में हल्की से मध्यम बारिश की संभावना है। और मुंबई में एक दो स्थानों पर हल्की बारिश की गतिविधियां देखने को मिल सकती है। और पूर्वोत्तर भारत में भी बारिश में कमी होगी, लेकिन दोस्तों हालांकि कुछ स्थानों पर हल्की बारिश की संभावना है। वहीं अगले 48 घंटों के दौरान पश्चिमी राजस्थान के कई हिस्सों में भारी बारिश की संभावना है और कुछ भागों में मध्यम से तेज वर्षा के अनुमान है। वहीं पश्चिमी हरियाणा और इससे सटे पंजाब में एक दो स्थानों पर भारी बारिश भी देखने को मिल सकती है। वहीं आपको बता दूं दोस्तों गुजरात में इस सप्ताह भी होगी मौसम की बरसात। कच्छ और सौराष्ट्र होंगे प्रभावित। जी हां दोस्तों, गुजरात, और मैं आपको बता दूं गुजरात के मौसमी सिस्टम की, तो इस सप्ताह में गरज के साथ रिकॉर्ड कर सकती है बारिश। और इसी दौरान गुजरात में बारिश बेमौसमी हो जाएगा। और आमतौर पर नवंबर के महीने पर पूरा गुजरात सूखा रहता है, क्योंकि राज्य के आसपास कई सक्रिय मौसमी सिस्टम बनता है। ऐसा इस बार इसलिए हो रहा है क्योंकि दोस्तों इस बार एक के बाद एक मौसमी सिस्टम गुजरात के पास बने हैं। वहीं मौसम विशेषज्ञों का कहना है कि चक्रवात महा के कारण गुजरात सटे अरब सागर के ऊपर एक चक्रवाती हवा का क्षेत्र बना हुआ है और साथ ही एक प्रभावी चक्रवाती विक्षोभ जो है जम्मू कश्मीर पर पहुंच गया है। इसके अलावा एक चक्रवाती हवा का क्षेत्र मध्य पाकिस्तान पर भी है। फिलहाल गुजरात से कुछ स्थानों पर हल्की वर्षा के अनुमान अगले 48 घंटों तक है, लेकिन अच्छी बारिश के साथ अगले 4 से 5 दिनों तक सौराष्ट्र और कच्छ के साथ साथ गुजरात क्षेत्र के भी कुछ जिलों में गरज के साथ वर्षा हो सकती है और गुजरात और कच्छ में भी भारी बारिश की संभावना है। वहीं आपको बता दूं भुज, नलिया, द्वारका, पोरबंदर, जामनगर, राजकोट, जूनागढ़, मोरबी, अमरेली और सोमनाथ जैसी जगहों पर हल्की से मध्यम बारिश हो सकती है। वहीं गांधीनगर, बड़ौदा और अहमदाबाद में भी बारिश होने की संभावना है। जी हां दोस्तों, छिटपुट बारिश के साथ अच्छी खासी बारिश देखने को मिल सकती है। और दिल्ली एनसीआर में फिर प्रदूषण का होगा हमला। अगले 2 से 3 दिनों तक दिल्ली में भारी से भारी प्रदूषण हो सकता है। और दोस्तों आपको बता दूं काफी ज्यादा जगहों पर दिल्ली में जो है प्रदूषण काफी ज्यादा रिकॉर्ड किया गया है। आपको बता दूं दोस्तों मौसम विभाग का कहना है कि गुजरात, राजस्थान, कश्मीर, लद्दाख, केरल और कर्नाटक में भी बारिश की उम्मीद जताई जा रही है। मध्य भारत में पश्चिमी हिस्सों पर मौसम बारिश वाला बन रहा है और जैसलमेर, जोधपुर और बाड़मेर सहित राजस्थान के पश्चिमी जिलों में हल्की बारिश हो सकती है। वहीं इसी तरह गुजरात के सौराष्ट्र में भी कच्छ के स्थानों पर कुछ जगहों पर भारी बारिश होने की संभावना है, लेकिन मुंबई, नागपुर, भोपाल, इंदौर, रायपुर सहित महाराष्ट्र के बाकी हिस्सों और मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में मौसम शुष्क रहेगा। वहीं पूर्व में चले चक्रवाती तूफान बुलबुल अब निष्प्रभावी हो गया है। हालांकि इसके चलते मॉइस्चर पूर्वोत्तर भारत पर बना रहेगा, जिससे यहाँ की हल्की से मध्यम बारिश होने की संभावना है। और पूर्वी उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड, उड़ीसा और पश्चिम बंगाल में मौसम में किसी भी तरह की हलचल की आशंका नहीं है। दक्षिण भारत में केरल में जारी भारी वर्षा से कुछ कमी आएगी, लेकिन हमारा अनुमान है कि केरल के साथ साथ तमिलनाडु और दक्षिणी आंतरिक कर्नाटक के कुछ हिस्सों में हल्की मध्यम बारिश जारी रहेगी। वहीं तमिलनाडु के शेष भागों और रायलसीमा के कुछ हिस्सों में हल्की बारिश होने की संभावना है। हालांकि चेन्नई में बारिश की उम्मीद नहीं है। और प्रदूषण के स्तर में भी आई गिरावट। देश की राजधानी दिल्ली और हरियाणा में भी मौसम के मिजाज बदलने से प्रदूषण के स्तर में काफी ज्यादा गिरावट आ गई है। राजधानी में हल्की बारिश होने के कारण ठंड बढ़ गई है और अधिकतम तापमान 60 डिग्री के नीचे आ गया है। और मौसम वैज्ञानिकों ने संभावना जताई है कि अगले 24 घंटों के दौरान हल्की बारिश हो सकती है। इसके बाद धुएं के आसार भी हो सकते हैं और काफी ज्यादा भारी बारिश भी देखने को मिल सकती है। और दोस्तों आपको बता दूं पिछले 24 घंटों के दौरान महा तूफान ने भी काफी ज्यादा तबाही मचाई थी और आंधी साथ में लेके आया था तूफान। और गुजरात के 15 जिलों में भी हल्की बारिश देखने को मिली थी। वहीं अभी तूफान पोरबंदर से करीब 100 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से दूर दक्षिण पश्चिम अरब सागर में और इसे पिछले 24 घंटों के दौरान पहुंचने की आशंका थी, लेकिन दोस्तों आपको बता दूं इसकी रफ्तार धीमी होने के चलते ये देरी से पहुंचा। और बहरहाल मौसम विभाग ने यह भी कहा है कि समुद्र की ओर से 150 से 180 किलोमीटर की रफ्तार से हवाएं चल रही है और चक्रवात महाद्वीप से होते हुए गुजरेगा। और इससे पहले मैं आपको बता दूं कि काफी ज्यादा 1500 लोगों को इस सुरक्षित स्थानों पर पहुंचाया जा चुका है। महा चक्रवात के साथ ही सक्रिय हुआ बुलबुल। जी हां दोस्तों, पश्चिम बंगाल में मौसम विभाग के पारदर्शी केंद्र से सूचना जारी की गई है कि साइक्लोनिक जो बुलबुल है वो एक भयंकर तूफान लिए आगे बढ़ रहा है। इसकी रफ्तार 140 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हो सकती है। वहीं वैज्ञानिकों का मानना है कि पश्चिम बंगाल के तटीय क्षेत्र इससे ज्यादा प्रभावित हो सकते हैं और यहां आगामी 12 घंटों में भारी बारिश की शंका है और आंधी और ओलावृष्टि का
अलर्ट जारी किया गया है। जी हाँ दोस्तों, मैं बता दूं आपको इस साल का 7वां चक्रवाती तूफान है ये, और मौसम विभाग के अनुसार आपको बता दूं कि अधिकारियों ने बताया कि आने वाले 24 घंटों के दौरान बुलबुल इस साल का 7वां चक्रवाती तूफान है, और यह चक्रवात भयंकर तूफान में बदल सकता है, क्योंकि इसकी विंड स्पीड जो 115 से 125 किलोमीटर घंटे की रफ्तार बताई जा रही है, और इसकी स्पीड 140 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार तक जा सकती है। ऐसी स्थिति में तटीय इलाकों को बड़ा नुकसान होगा, और ऐसे में राज्य में मछुआरों एवं मर्चेंट्स को काफी ज्यादा समुद्री इलाकों से दूर रहने को कहा गया है, और राहत आपदा बल की टीमें भी तैनात कर दी गई है। यानी कि भारी बारिश की संभावना है। पश्चिम बंगाल में बहुत ही ज्यादा बड़ा चक्रवाती तूफान देखने को मिल सकता है। वहीं उड़ीसा से नहीं टकराएगा ये तूफान। उड़ीसा वासियों के लिए बहुत ही अच्छी खबर यह है कि उड़ीसा के स्पेशल रिलीफ कमिश्नर प्रदीप कुमार जैना ने कहा कि बुलबुल तूफान उड़ीसा से नहीं टकराएगा। हालांकि उत्तरी उड़ीसा में अगले 48 घंटों के दौरान हल्की बारिश होने की संभावना जताई जा रही है। 14 जिले अलर्ट पर। जी हाँ दोस्तों, ये 14 जिले बहुत ही ज्यादा अलर्ट पर है। आपको बता दूं कि मौसम विभाग का मानना है कि सतर्कता बरतना बहुत ही जरूरी है, जिसके चलते उड़ीसा के 14 जिलों में अलर्ट जारी किया गया है। मछुआरों को भी पिछले 24 घंटों के दौरान शाम तक वापस लौटने की चेतावनी दी थी, और इसके निपटने के लिए पश्चिम बंगाल के एनडीआरएफ की 17 टीमें भी तैनात कर दी गई है। और दोस्तों, जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड में भी भारी बारिश और बर्फबारी हुई है। पिछले 24 घंटों के दौरान जम्मू और कश्मीर में व्यापक रूप से बारिश दर्ज की गई है, जहां कुछ जगहों पर भारी बारिश देखी गई है और बर्फबारी भी देखने को मिली है। वहीं हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड में भी भारी बर्फबारी देखी गई है। वहीं हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, पंजाब, पश्चिमी मध्य प्रदेश और उत्तरी कोंकण एवं गोवा में भी हल्की से मध्यम बारिश देखने को मिली है, और आंतरिक तमिलनाडु और दक्षिण गुजरात क्षेत्र में 1 या 2 स्थानों पर भारी बारिश हुई है। वहीं पूर्वी राजस्थान और दक्षिण आंतरिक कर्नाटक में छिटपुट हल्की से बारिश देखी गई है, और उत्तर आंतरिक कर्नाटक, तेलंगाना, तटीय उड़ीसा, गंगेय पश्चिम बंगाल और अंडमान व निकोबार द्वीप समूह में अलग अलग हल्की बारिश देखने को मिली है। जी हाँ दोस्तों, गंभीर हुआ चक्रवाती तूफान बुलबुल बहुत ही तेजी से बढ़ रहा था, और काफी ज्यादा जगहों पर जो है हल्की से मध्यम से भारी बारिश देखने को मिल रही है। दोस्तों, मौसम विभाग ने राजस्थान के 13 जिलों में भी काफी ज्यादा बारिश होने की संभावना जताई है। इनमें कोटा, बारा, झालावाड़, टोंक, उदयपुर, राजसमंद, डूंगरपुर, प्रतापगढ़, चित्तौड़गढ़, बांसवाड़ा, भीलवाड़ा, सिरोही जिले शामिल है। यहाँ पर काफी ज्यादा बारिश देखने को मिल रही है। दोस्तों, अभी यहाँ पर कैसा मौसम है हमें कमेंट करके जरूर बताइए। वहीं दोस्तों, बिहार के भी काफी ज्यादा जिलों में भारी बारिश देखने को मिल सकती है। बिहार के अररिया, कटिहार, कैमूर, गोपालगंज, दरभंगा, मुजफ्फरनगर, मुंगेर, रोहतास, वैशाली, शिवपुर, बक्सर, पूर्णिया, पटना, नालंदा, नवादा, दरभंगा, इन जगहों पर छिटपुट बारिश हो सकती है। हालांकि दोस्तों, ठंड ज्यादा पड़ने वाली है, लेकिन छिटपुट बारिश के भी काफी ज्यादा अनुमान दिखाई दे रहे हैं। साथ में उत्तर प्रदेश में भी काफी ज्यादा जगहों पर बारिश देखने को मिल सकती है। उत्तर प्रदेश के आगरा, अलीगढ़, बागपत, बरेली, बस्ती, चंदौली, देवरिया, ईटा, इटावा, झांसी, जौनपुर, कन्नौज, कानपुर और मऊ, मेरठ, मुरादाबाद, रायबरेली, प्रतापगढ़, सहारनपुर, रामपुर और संभल, इन कुछ जो जिले हैं, और वाराणसी और सीतापुर में भी काफी ज्यादा जगहों पर छिटपुट बारिश देखने को मिल सकती है। और नहीं भी दोस्तों, हो भी सकती है बारिश और नहीं भी, लेकिन दोस्तों ठंडी काफी ज्यादा बढ़ने वाली है वहां पर, और सुबह के समय काफी ज्यादा कोहरा देखने को मिल सकता है। तो दोस्तों, अगर आप भी इन्हीं जिलों में से रहते हैं, आप अगर कहीं यूपी के अलग जिले में रहते हैं, कौन से भी जिले में रहते हैं अगर आप यूपी के, तो हमें कमेंट करके जरूर बताएं दोस्तों आप कौन से जिले में रहते हैं, ताकि आपके यहाँ की जानकारी हम अगले वीडियो में बता सके। दोस्तों, वहीं बात करते हैं आने वाले 24 घंटों के दौरान। आपको बता दूं, अगले 24 घंटों के दौरान उत्तर तटीय उड़ीसा और गंगेय पश्चिम बंगाल में मध्यम से भारी बारिश होने का अनुमान है, और कुछ जगहों में बहुत ही भारी बारिश देखने को मिल सकती है। वहीं कोलकाता में भी मध्यम से भारी बारिश हो सकती है। वहीं तमिलनाडु, दक्षिण आंतरिक कर्नाटक, केरल, मणिपुर, मिजोरम और त्रिपुरा के कुछ हिस्सों में हल्की से मध्यम बारिश देखने को मिलेगी। वहीं जम्मू और कश्मीर और हिमाचल प्रदेश में हल्की से मध्यम बारिश तथा बर्फबारी की संभावना है, और उत्तराखंड के कुछ हिस्सों में भारी बारिश और तथा बर्फबारी देखी जा सकती है। वहीं उत्तरी कोंकण और गोवा, गुजरात, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ के कुछ हिस्सों में गरज के साथ छिटपुट बारिश देखने को मिल सकती है, और असम, मेघालय और अरुणाचल प्रदेश के कुछ स्थानों पर हल्की बारिश देखने को मिल सकती है। वहीं दिल्ली प्रदूषण में सुधार की संभावना है, और जहां ज्यादातर स्थानों पर AQI खराब श्रेणी में दिखा जा रहा है, और कुछ जगहों में बहुत ही खराब श्रेणी में होगा। वहीं पंजाब, हरियाणा, दिल्ली, राजस्थान और गुजरात में न्यूनतम तापमान में 2 से 4 डिग्री की गिरावट आई है, और जो कि अब कम हो जाएगी। यानी कि बहुत ही ज्यादा जगहों पर भारी बारिश होने की संभावना है, और काफी ज्यादा जो है तूफान और चक्रवात के अनुमान भी दिखाई दे रहे हैं। दोस्तों, जाते जाते आपको मैं पिछले 24 घंटों के भी मौसम के हाल बता देता हूं। तो पिछले 24 घंटों के दौरान जम्मू और कश्मीर में व्यापक रूप से बारिश दर्ज की गई है, जहां कुछ जगहों में भारी बारिश और बर्फबारी देखी गई है। वहीं हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड में भी बर्फबारी देखने को मिली है, और हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, पंजाब, पश्चिम बंगाल, मध्य प्रदेश और उत्तरी कोंकण और गोवा में हल्की से मध्यम बारिश देखने को मिली है, और आंतरिक तमिलनाडु और दक्षिण गुजरात क्षेत्र में 1 या 2 स्थानों पर भारी बारिश हुई है। वहीं पूर्वी राजस्थान और दक्षिण आंतरिक कर्नाटक में छिटपुट हल्की भारी बारिश देखने को मिली है, और उत्तर आंतरिक कर्नाटक, तेलंगाना, तटीय उड़ीसा,
उड़ीसा, गंगेय पश्चिम बंगाल और अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में अलग अलग जगहों पर हल्की से भारी बारिश देखने को मिली और कुछ जगहों पर बहुत ही ज्यादा बारिश देखने को मिली। और दोस्तों मैं आपको बता दूं, मौसम विभाग के अनुसार काफी ज्यादा जिलों, गांव और राज्यों में भी भारी बारिश के अनुमान जताए जा रहे थे, जो कि मैंने इस वीडियो में आपको जितना हो सके बताने की कोशिश की है। और ज्यादातर हो सके तो मैंने राजस्थान के बारे में सबसे ज्यादा जो है मौसम की जानकारी दी है, क्योंकि दोस्तों राजस्थान से हमें सबसे ज्यादा कमेंट आती है। दोस्तों अगर आप भी चाहते हैं कि आपके राज्य के सभी जिलों की जानकारी मैं दूं, तो आप अपने राज्य, शहर या गांव का नाम कमेंट करके जल्दी से बता दीजिए, और जितने ज्यादा जिस राज्य से कमेंट आएंगी उस राज्य का सबसे ज्यादा मैं वीडियो में मौसम की जानकारी बताऊंगा। दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद है तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। तो